एक तूफानी रात में एक छोटा बंदर अपने पेड़ से गिर गया। उसकी मां कहीं नहीं थी। डर और ठंड से कांपता हुआ वो रो रहा था। तभी सामने से धीरे धीरे एक बूढ़ा कछुआ आया। सबको लगा कछुआ क्या करेगा, लेकिन वही कछुआ उसे अपनी पीठ पर बैठा लिया, फल लाकर खिलाया और अपने खोल में छुपाकर उसे सुरक्षित रखा। दिन बीत गए, कछुआ उसे पालता रहा। एक दिन जंगल से एक बंदरों का झुंड गुजरा और वहीं थी उसकी असली मां। बंदर मां को देखकर दौड़ा, फिर कछुए की ओर मुड़ा, क्योंकि सच्चा प्यार खून से नहीं, दिल से होता है। जीदा।